खांसी के लिए कल्पा अमृत। 60 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण, 5 ग्राम अभ्रक भस्म शतपुटी, 5 ग्राम स्फटिक भस्म, 5 ग्राम टंकण भस्म। सबको अच्छे से मिक्स कर लें। बच्चों को आधी चम्मच, बड़ों को पौनी चम्मच, 10 साल से कम बच्चे को चौथाई चम्मच शहद में मिला कर दें दिन में 3 बार। साथ में शरबत सदर 2-2 चम्मच, बड़ों को गर्म पानी में दिन में 4 बार, बच्चों को 1-1 चम्मच दिन में 4 बार। खांसी खत्म। मैं तो वही हूँ, आपका अपना राम कुमार वर्मा, झबरेड़ा हरिद्वार। 97 19 54 62 68।